अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, हाजिर हूँ आपकी खिदमत में पाकिस्तान वेदर अपडेट के साथ। नाजरीन, महकमा मौसमियात की पेशनगोई के मुताबिक आज रात और कल बुध के रोज से शुरू होने वाला बारिशों का सिलसिला जो सिर्फ मुल्क के बलई शुमाली और कुछ हद तक वस्ती इलाकों के ऊपर असरात नजर आएंगे। बारिशों के सिलसिले में गरज चमक और ओलाबारी के भी इम्कानात हैं। मुल्क के जनूबी इलाकों में मौसम साफ रहेगा, वस्ती इलाकों में भी ज़्यादातर साफ रहेगा। मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। ताहम शुमाली बलोचिस्तान, गिलगित बल्तिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में मतलब आलूद रहने के अलावा चंद मकामात पर तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी की तवक्का है। पंजाब नाजरीन, पंजाब की बात की जाए तो सूबा के बेशतर इजला में मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। मर्री, गलियात और गिरदोनवाह में मौसम सर्द और खुश्क रहने का इम्कान है। बुध के रोज सूबा के जनूबी इजला में मतला अबर आलूद रहेगा। मर्री, गलियात और गिरदोनवाह में मतला जुज़वी अबर आलूद रहने के अलावा रात के औकात में गरज चमक के साथ हल्की बारिश और हल्की बर्फबारी हो सकती है। सिंध नाजरीन, सिंध की बात की जाए तो मंगल रात सूबा के बेशतर इजला में मौसम खुश्क रहेगा। बुध के रोज सूबा के बेशतर इजला में मौसम खुश्क रहेगा। बलोचिस्तान नाजरीन, बलोचिस्तान की बात की जाए तो सूबा के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। बुध के रोज सूबा के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। ताहम क्वेटा, योब, बारखान, हरनई, कला सैफला, कला अब्दुल्ला, चमन, ज़ियारत और पेशीद में मतला अबर आलूद रहने के अलावा तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ हल्की बारिश और पहाड़ों पर हल्की बर्फबारी हो सकती है। इस्लामाबाद की बात की जाए तो इस्लामाबाद में मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। बुध के रोज इस्लामाबाद में मौसम सर्द और खुश्क, जबकि मतला जुज़वी अबर आलूद रहने का इम्कान है। कश्मीर में मौसम सर्द और खुश्क रहने का इम्कान है। बुध के रोज कश्मीर में मतला जुज़वी अबर आलूद रहेगा। बुध के रोज गिलगित बल्तिस्तान में मतला अबर आलूद रहने के अलावा तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है। खैबर पख्तूनख्वा नाजरीन, खैबर पख्तूनख्वा की बात की जाए तो सूबा के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और मतला अबर आलूद रहेगा, जबकि चित्राल, दीर, सवात, मानसहरा, कोहिस्तान, शांगला, बोनीर, कोहाट, करम, पाराचनार, हरीपुर, एबटाबाद में मतला अबर आलूद रहने के अलावा तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है। मौसम की बर वक्त और ताज़ा तरीन सूरत हाल से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि लम्हा ब लम्हा बर वक्त वेदर अपडेट्स आप तक पहुँचती रहें। इसके साथ ही नाजरीन इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।